दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में दुनिया के सबसे सस्ते हेलीकॉप्टर के बारे में बताऊंगा। लेट्स बिगिन। दोस्तों आपको बता दें कि रॉबिन्सन R22 हेलीकॉप्टर की कीमत लगभग 2.5 लाख US$ है, जो भारतीय रुपए में 1 करोड़ 80 लाख रुपया बनता है। इसे दुनिया का सबसे किफायती हेलीकॉप्टर माना जाता है। R22 हेलीकॉप्टर की सस्ते परिचालन लागत होने की वजह से इसे अक्सर प्रशिक्षण हेलीकॉप्टर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। ये 2 सीट वाला हेलीकॉप्टर होता है और इसे दुनिया का सबसे सस्ता हेलीकॉप्टर माना जाता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।